अरे नहीं नोचो नहीं, सब वीडियो बनाऊंगा तो बचपन के, और जब तक नोचोगी तो मैं दिखाऊंगा। लग रहा है ये देखिए मेरी प्यारी बेटी मुझे नोच रही है। ये देखिए मेरी प्यारी बेटी, ये देखिए नुचेड़ी। ये देखिए बेटी, ये देखिए पति पापा के ऊपर कितना अन्याय कर रही है। ये देखिए पापा को नोचे डाल रही है। ये देखिए देखिए पापा को नोचने वाली लड़की। ये देखिए शैतान लड़की। हाँ कितनी जोर से नोच रही है लड़की। ये देखिए आओ देखिए, गौर से देखिए इस लड़की को, गौर से देखिए। ये नोचने वाली लड़की, पापा पर अत्याचार। देखिए नोचे डाल रही है लड़की, बराबर अत्याचार कर रही है अपने पापा पर। पापा का अत्याचार शहर में नहीं हो रहा, मैं इसे देख रहा हूँ, इसलिए मैं सब वीडियो बना रहा हूँ। तुम जब बड़ी होगी तो तुमको दिखाऊंगा तुमने मुझे कितना मारा था। ओह माय गॉड।